अस्सलाम वालेकुम। इसके आप देख रहे हैं कि डॉरेंस की मशीन है और इसका DWT275TBC LVS+ ये हमारा है इसका। और जिसके आप देख रहे हैं कि इस टाइम अभी ये ऑटोमेटिक पे है, ठीक है, फुली ऑटोमेटिक है और एग्जैक्टली और ये अभी मैंने इसको क्विकली में रखा हुआ है ताकि क्योंकि मैंने इसके अंदर 3 कपड़े डाले हैं तो मैक्सिमम 3, तो एक 2 स्वेटर और एक टॉवल है तो मैंने वो डाला। तो मैं उसके बाद इसको क्विकली, क्योंकि जब मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ, जब ये स्टार्ट होती है, जब आप इसको स्टार्ट करते हो सबसे पहले आप क्विकली पे आ जाओ, एक्चुअली इस पे आ जाओ, पानी और पी जो भी है इसके ऊपर जब आप क्लिक करोगे ना तो ये ऑटो पे चली जाएगी, फिर ट्यूबलिंग पे, फिर एनर्जी सर्वर, फिर डुप्लीकेट, फिर उसके बाद ब्लैंकेट, फिर नॉर्मल, फिर हैवी, फिर उसका क्विक। तो आप जब ये ऑन होती है तो ये ऑटोमेटिकली नॉर्मल पे होती है, ठीक है। नॉर्मल में होने के बाद फिर उसके बाद आप इसको यहाँ सेटिंग कर सकते हो कि आपने इसको क्विकली पे करना है, कि आपने इसको नॉर्मल पे करना है, या तो फिर आपने इसको हैवी पे करना है, ठीक है। फिर उसके बाद ये 3 ऑप्शंस जो आपको नज़र आ रहे हैं, ये वाले 3, वॉश, रेजिंग्स और उसके बाद स्पिन, इसके बाद ये ऑटोमेटिकली ये सिलेक्ट हो जाएंगे 3। फिर उसके बाद आपने ना इसको प्ले कर देना है, ठीक है, कुछ भी नहीं करना। सिर्फ सबसे पहले आपने जब ये ऑन होगी तो आपने यहाँ से सेटिंग्स कर लेंगे जितने आपने कपड़े डालने हैं। अगर आपने 8 कपड़े डालने हैं तो उसके बाद फिर आप यहाँ से इसको कुछ भी नहीं करना, तो ये नॉर्मल पे ऑटोमेटिकली होगी, ठीक है। अगर तो आपने 8 के तकरीबन 8 या 7 के राउंड अबाउट डालें, ठीक है, या तो उससे कम डालने हैं तो फिर आपने यहाँ से सेटिंग कर लेंगे, ठीक है, कोई पे ला के इसको खड़ा कर देना। फिर उसके बाद आपने यहाँ से प्ले कर देना है। पानी डलेगा, पानी डलने के बाद फिर तकरीबन 5 मिनट लेगी ये पानी डलने में। पानी डलने के बाद फिर इसके क्या कहते हैं, अंदर जो मशीन है वो मूव करेगी आगे पीछे, फिर इस तरह इसके थोड़ा टाइम लगेगा धुलने में, मैक्सिमम 15 मिनट लेगी धुलने में, ठीक है। फिर उसके बाद ये पानी सारा निकालती है। पानी निकालने के बाद ये स्पिन खुद करती है, स्पिन बहुत अच्छा करती है कि कपड़े बहुत अच्छे से धुल जाते हैं। इसकी सेटिंग्स, अभी इसके अंदर पानी जा रहा है, ये देख रहे हैं पानी निकला था, दोबारा इसमें पानी जा रहा है, ठीक है। हाँ, आपने इसका ज़रूर ख्याल करना है कि ये जो पाइप है ना ये आपने निकाल देना है, ठीक है। मतलब जब ये राइजिंग वॉश पे आगे जब चलने लग जाएगी ना तब आपने इसका पानी जो है ना ये आपने पाइप छोड़ देना, फिर इसका पानी खुद ही गिरता रहेगा और फिर ये दोबारा ऑटोमेटिकली पे चली जाएगी, तो ये स्टॉप हो जाएगी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।